Hello, hello. What's the problem? I hate Corona. Oh, for sure. क्या करता है दोनों ओपनिंग बैट्स में राकेश एवं ओवनी सुंदर जोड़ी सेमीफाइनल मैच खर्चा खर्च दर्शकों प्रथम ओवर में अच्छे बोलर खोलते हैं यहाँ उसी बार ओवर विशिष्ट मैच Sir, ready? Ready, ready. Are you okay to your local man here? Come on, Omid Prabha. Come on, okay, security. Come on, okay, come on, okay.
ولكن هذا هو المكان الذي يجعل هذا المكان
ରାକେଶ ଜିକି ବହୁତ ଭଲ କ୍ରିକେଟ ଖେଳିଥିଲେ ଗତ ମ୍ୟାଚରେ କିନ୍ତୁ ତାଙ୍କର ଗୋଟେ କ୍ୟାଚ୍ ମିସ୍ ହେଇଥିଲା ଏବଂ ସେ କ୍ୟାଚ୍ ମିସ୍ ହେଇଥିବା ପୂର୍ବରୁ ଗତ ମ୍ୟାଚରେ ବହୁତ ବଡ଼ ବଡ଼ ଛକା ପ୍ରହାର କରିଥିଲେ କିନ୍ତୁ ସୁଯୋଗ ଦେଇନଥିଲେ ବିଲାସପୁର କ୍ୟାଚ୍ ହାତକୁ ନେଇଯାଇଥିଲେ ନ୍ୟୁ ବ୍ୟାଟ୍ସମ୍ୟାନ୍ ବ୍ରହ୍ମ ବି ଜଣେ ଜଣାଶୁଣା ବ୍ୟାଟ୍ସମ୍ୟାନ୍ ଲେଫ୍ଟ ହ୍ୟାଣ୍ଡ ବ୍ୟାଟ୍ସମ୍ୟାନ୍ ବହୁତ ବିଶାଳ ବିଶାଳ ଛକା ପ୍ରହାର କରନ୍ତି କିନ୍ତୁ ସର୍କିଲ୍ର ଫାଇଦା ଉଠାଇବା କଥା କିନ୍ତୁ ସୁନ୍ଦର ବୋଲିଂ କରୁଛନ୍ତି ବିଲାସପୁର ଶତ୍ରୁ ଏବଂ ଲକ୍ଷ୍ମଣ ଚାନ୍ସ ଦେଉନାହାନ୍ତି ଛକା ଚୌକା ମାରିବାକୁ ଲକ୍ଷ୍ମଣଙ୍କ ଅନ୍ତିମ ବଲ୍ ସାମ୍ନାରେ ନୂତନ ବ୍ୟାଟ୍ସମ୍ୟାନ୍ ଗଗନ ଯଦି ୱିକେଟ୍ ଯାଉଛି ତାହେଲେ ନିହାତି ଟିକେ ଡ୍ରଲ୍ ରହିବାକୁ ପଡ଼ିଥାଏ ବ୍ୟାଟ୍ସମ୍ୟାନ୍କୁ ନ୍ୟୁ ବ୍ୟାଟ୍ସମ୍ୟାନ୍ ଟିକେ ଟାଇମ୍ ନେବାକୁ ପଡ଼ିଥାଏ ତାପରେ ହିଟ୍ କଲା ବେଳକୁ ଅଭାବ ସମୟରେ ତ ଦେଖିବା ଗଗନ କେମିତି ଖେଳୁଛନ୍ତି ହିଟ୍ କରିକି ଖେଳୁଛନ୍ତି ନା ଡିଫେନ୍ସ ଖେଳିକି ରନ୍ ନେଉଛନ୍ତି ଦେଖିବା ଲକ୍ଷ୍ମଣଙ୍କ ଅନ୍ତିମ ବଲ୍ ଖରାପ ବୋଲିଂ ଅଫ୍ସାଇଡ୍ ବହୁତ ବାହାରେ ବଲ୍ ଅଫ୍ସାଇଡ୍ ମହତଙ୍କ ଦ୍ୱାରା ସିଗ୍ନାଲ୍ ୱାଇଡ୍ ସହାୟତାରେ ପୁଣି ଏକ ରନ୍ ବୋଲିଂ ସ୍କୋର ଚାରି ରନ୍ ଦ୍ୱିତୀୟ ଓଭର ଖେଳ ହେଉଛି ବାର ଓଭର ଖେଳ ବିଶିଷ୍ଟ ୱିକେଟ୍ ହୋଇସାରିଲାଣି କ୍ୟାଗଟା ଭରପୁର ବଲ୍ ଥିଲା ଗୋଟେ ସିଙ୍ଗିଲ୍ ଚଳି ନେଇଛି ଇତିମଧ୍ୟରେ ଅଭର ପରିସମାପ୍ତି ଦ୍ୱିତୀୟ ଓଭର ଖେଳ ଶେଷ ସୁଦ୍ଧା ଦଳୀୟ ସ୍କୋର ପାଞ୍ଚ ରନ୍ ମୂଲ୍ୟବାନ ଗୋଟିଏ ୱିକେଟ୍ ହରାଇ ବହୁତ ଲୋ ସ୍କୋରିଂ ତାର୍କିକ ମ୍ୟାକ୍ସିମମ୍ ଦୁଇ ଓଭରରେ ତିରିଶ ଚାଳିଶ ରନ୍ ନିହାତି ଆସିବା କଥା ମୋ ହିସାବରେ କିନ୍ତୁ ସୁନ୍ଦର ବୋଲିଂ କରୁଛନ୍ତି ବିଲାସପୁର ପାଞ୍ଚ ରନ୍ ଆଉ ଗୋଟିଏ ୱିକେଟ୍ ପ୍ରଥମ ସେମିଫାଇନାଲ୍ ବି ଯଦି ଆମେ ଦେଖିବୁ ପ୍ରଥମ ସେମିଫାଇନାଲ୍ରେ ବି ମଧ୍ୟ ଏମିତି ତାର୍କିକ ରନ୍ ଆସିନଥିଲା ଏହି ସେକେଣ୍ଡ ସେମିଫାଇନାଲ୍ରେ ମଧ୍ୟ ରନ୍ ଆସିଲି ଲାଷ୍ଟ ଦୁଇ ତିନି ଓଭର ବହୁତ ପ୍ରହାର କରୁଛନ୍ତି ବୋଲର ଧାର କରୁଛନ୍ତି ବ୍ୟାଟ୍ସମ୍ୟାନ୍ ବହୁତ ପ୍ରହାର କରୁଛନ୍ତି ଲାଷ୍ଟ ଦୁଇ ତିନି ଓଭର ତୃତୀୟ ଓଭର ଖେଳି ଯାଇ ବୋଲିଂ ମାରେ ସତ୍ୟ ସାମ୍ନାରେ ଗଗନ ତାଙ୍କର ଦ୍ୱିତୀୟ ଓଭର ନେଇକି ଆସୁଛନ୍ତି ଖରାପ ବୋଲିଂ ଲେଫ୍ଟ ସାଇଡ୍ ବଲ୍ ଥିଲା ଆଉ ୱାଇଟ୍ ସିଗ୍ନାଲ୍ ୱାଇଟ୍ ହାତରେ ଦେବ ସ୍କୋର ଛଅ ରନ୍ ବର୍ତ୍ତମାନ ଅନ୍ତିଆର ଭାର ସମ୍ଭାଳୁଛନ୍ତି ଲବ ଏବଂ ଅମିତ ତାଙ୍କୁ କମ୍ପ୍ଲେନ୍ କରୁଥିବାରୁ ଦେଖିଲି ସାମ୍ନାରେ ଫିଲ୍ଡର ଫିଲ୍ଡର ମଧ୍ୟ ବଲ୍ଟିକୁ ଫିଲ୍ କରିବା ପୂର୍ବରୁ ସଂଗ୍ରହ କରି ନେଉଛନ୍ତି ଏକ ବହୁତ ସୁନ୍ଦର ବୋଲିଂ ଦେଖିବାକୁ ମିଳୁଛି ବିଲାସପୁରଙ୍କ ଦ୍ୱାରା ନୂଆପଲ୍ଲୀ ଯେମିତି ବହୁତ ସୁନ୍ଦର ବୋଲିଂ କରିକି କମ୍ ରନ୍ରେ ରଖିଥିଲା ମସିନା କରାଯାଏ ଏବଂ ସେମିତି ବୋଲିଂ କରୁଛନ୍ତି ବିଲାସପୁର ତ କ୍ୟାକଟର ବ୍ୟାଟ୍ସମ୍ୟାନ୍ମାନେ କେମିତି କ'ଣ ଖେଳିବେ ଲାଷ୍ଟ ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ନ ଦେଖିଲେ କହିତେ ହେବନି ଅଙ୍କର ମହତଙ୍କ ଦ୍ୱାରା ନକଟ ମନାଟ ଯେମିତି ବଲ୍ ଠକୁଛି ତାଙ୍କ ଗୋଡ଼ରେ ବାଜିଥିଲା ସେଥିମଧ୍ୟରେ କୌଣସି ରନ୍ ନାହିଁ କୌଣସି କ୍ଷତି ମଧ୍ୟ ନାହିଁ ପ୍ରଥମ ଛକା ଦେଖିବାକୁ ମିଳିଛି ଏହି ତେର ରନ୍ ବହୁତ ସୁନ୍ଦର ବ୍ୟାଟିଂ ବଲ୍ ଦିଅ ବଲ୍ କିନ୍ତୁ ଗେଟ୍ ସଠିକ୍ ଜାଗାରେ କନେକ୍ଟ ହେଇନଥିଲା ଏଥିମଧ୍ୟରେ କୌଣସି ରନ୍ ନାହିଁ ସୁନ୍ଦର ବଲ୍ ଦଳୀୟ ସ୍କୋର ତେର ପୁଣି ସୁପର ବଲ୍ ପୁଣି ବିଫଳ ଯଦି କନେକ୍ଟ ହେଇଥାନ୍ତା ପୁଣି ଏକ ବଡ଼ ଛକା ଦେଖିବାକୁ ମିଳିଥାନ୍ତା ପକାଇଲେ ବି ନାଇଁ ପୁରା ପୁରା ପକ
অনেক জনে জড়াশোনা খেলাড়ি বহুত না কমি করতে কিন্তু তাকে আজ মিস ফিল্ডিং রূপে দেখা মিলছে ইতিমধ্যে অভার করেছে মাত্র তিন ওভার খেলা শেষ সুদ্ধা ইয়া কথার দল স্কোর 14 রান মূল্যবান গতি উইকেট হারাই বর্তমান সার্কিল সরি যাইছে অত্যন্ত সিগন্যাল মিলি সারিছে এবং সার্কিল সরিলা পরে পাঁচটি ফিল্ডার বাহারে রখি পারিবে যৌ বোলার হ্যাট্রিক উইকেট নেবে তাঁক পাইঁ 300 টাকা পুরস্কৃত রয়েছে তাঁক প্রদান করছেন সুগান থাটি বামান্ডা থ্যাংক ইউ সো মচ সুগান ভাই আমার এই টুর্নামেন্ট কু আপনার এই হ্যাট্রিক উইকেট স্পন্সর করিথিবারু বিবিসিসি ক্রিকেট টুর্নামেন্ট 2024 রানার্স কাপ স্পন্সর বাই আনন্দ মেহের এবং উইনার কাপ স্পন্সর বাই প্রকাশ প্রধান এবং ডেলি ম্যান অফ দ্য ম্যাচ স্পন্সর বাই বাঘা বয়লার ফার্ম কেলাকাটা থ্যাংক ইউ সো মচ সমস্তকে এমনি স্পন্সর করিথিবারু এবং চতুর্থ ওভার খেলে জারি বোলিং মারি লক্ষণ তাকে দ্বিতীয় ওভার নেকি আসছি 2007 কিন্তু সুন্দর ফিল্ডিং অনিন্দ দ্বারা বলটিকে ফিল করিবা পূর্বে দুই রান সংগ্রহ করে নিয়েছিল বহু বড় বাউন্ডি এবং বহু দৃষ্টিকে যদি কম্পেয়ার করিবি তাহলে কেলাকটা বাউন্ডি টিকে বহু বড় থাকে সবুঠু 50 ভিতর রহবা কথা কিন্তু 70 ভিতর রয়েছে ডিউজ বল যেতে রয়ে সেতে রয়েছে তো লক্ষ্মণ তো সুন্দর বলিং কিন্তু আউট অফ সিগনাল অহরি জি কি বহুত ডিসিপ্লিন প্লেয়ার সে জাঁতি ব্যাট্রে আউ বাজি সেপাই সে চালি যাচ্ছে আউট নদী ইয়া কুহতি ডিসিপ্লিন প্লেয়ার তাহলে টিকিয়ে মার ভাই মানে এপর্যন্ত কৌশি ব্যাটসম্যান আউট নদী যাওয়াটা বহুত ভাল কথা কিন্তু অবানী যে কি আউট নদী চালি যাচ্ছে ব্যাট্রে বাজি পিলা জাঁলে সেপাই তাঁর রাস্তা খেলি যাচ্ছেন দ্বিতীয় ভাবটা লাগুছে কিয়া কাটাব
বর্তমান বয়সের কোন কমেন্ট এটা সাথে হয়ে আছে চ্যালেঞ্জ সহ থ্যাংক ইউ সো মাচ ভাই আমার সাথে কমেন্ট করা আসছি থ্যাংক ইউ সো মাচ তো কেমতি কাল লাগছে সেমিফাইনাল টু আর দর্শক মানে বহু ভালো করে অছেন আর এই টুর্নামেন্ট কেমতি লাগবে যদি কহি যদি এই স্ট্রাইক রেটে যদি চলছে খেল 60 রান মধ্যে রয়েছে বড় স্কোর না করলে এই টিম জমা পড়বে না কে জিতে বলি হারি হ্যাঁ বিলকুল সেটা কথা কিন্তু এই স্ট্রাইকে তো খেলতে বাধ্য হয়েছে প্রবেশ করতে মাত্র 60 রান গত হয়েছে এবার গোটি হারিবে ব্যাটসম্যান আসবে অনুমতি জরুরি বিলকুল বহুত ভাল কথা প্রয়াস কিন্তু হার্ড হিটিং তো ব্যাটসম্যান অনেক কিন্তু বোলিং বহু সুন্দর করছেন বোলিং বিষয়ে কাজ করবে বোলিং করছেন যে বিলাসপুর বোলার মানে বহুত কন্ডিশন বোলিং করছেন তাঙ্ক বিষয়ে কাজ করবে বোলার মানে তো বড় অর্থ তাঙ্ক ফাইদা উঠে বিলকুল সত কথা কিন্তু তার ফাইল উঠে পাই না এবং এটি অভার পরিসমাপ্তি পাঁচ ওভর খেলে সত্য মাত্র 23 রান হয়েছে সন ভাই
ستة
ولكن هناك
أنا أقول لك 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 أن
ये गजब की शॉट है और कमाल का एसिस्ट
ये गेंद को ढूंढना पड़ेगा कहां चला गया गेंद चला कहां तू बहुत यहां पर बहुत तो नहीं यहां पर नाल खड़ी है कंडी इस छक्के के सहारे दलियोस पर पहुंच चुका है काफी समय रन पर खूबसूरत बैटिंग करते हुए फर्नांडो 12 गेंदे 32 रन बना चुके हैं और बड़े बड़े हिट बना चुके हैं इतना छक्का आज लगा चुके हैं फर्नांडो छक्के के बारे में क्या कहना है सोन भाई जो इतना बड़ा बड़ा छक्का हैट्रिक की चाहे इसके बाद फिर इस हर पॉइंट में एक छक्का लगाया इसके बारे में कहना है आपको क्या कहना है बोलिए रे बंधु क्या प्रैक्टिस प्रैक्टिस होती है सब कुछ फर्नांडो को देर से फिर से छक्का मिलता हुआ सॉरी डिपॉजिट किया स्टैंड में वो फील्डर दर्शक बना देखा है वो कहूतली विमल छड़े हेलिकॉप्टर सिक्सर की और हेलिकॉप्टर मध्य ताको देख ही दे चंदी के लगातार स्कोर बोर्ड पहुंच चुका है 84 रन पर क्या गजब की बैटिंग और फिर से स्टैंड ड्राइव और फिर एक चौक शॉट लगाया है वो उसके बाद फील्डर फील्ड करने के बाद एक रन चुरा लिए और स्ट्राइक पर और वर्तमान ओवर परिसमाप्ति 10 ओवर खेल शेष सुधा क्रियाकटक डोरियस 50 रन मूल्यवान 5 विकेट हराई आ 2 ओवर खेल बाकी रही 2 ओवर केते रन संग्रह करि पर्यंत देखिबा आ 2 ओवर मैक्सिमम केते रन हेई पाइबो पाखा पाखी 24-25 रन जदि होइ छ त बहुत भल टार्गेट हेई पाइबो सेहि रे स्कोर बोर्ड पर जदि नजर डालिबा ताले 85 रन हेई सारिछि आ 5 विकेट रो किछि महत्व नै कहि ना दुई बैट्समैन से नै सारिले नै दिए आसिले जो बॉलर आसिले मध्ये प्रहार करि त जदि जदि आउ 12 टी बॉल रे जदि 20 कि 30 रन आसी गेल छ त बहुत भल टार्गेट हेई पारे तो बॉलिंग मारे ये क्या गजब के सिक्स है फील्डर बन गए दर्शक और विमल का मिला 6 रन प्रथम बॉल को ही छक्का मारी स्वागत कर जंदी विमल ये छक्का स्वागत है बोलियो स्कोर 91 रन बहुत भल थे बहुत महंगा साबित करमल एवं फर्नांडो विमल जो कि 7 बोले 19 रन एवं फर्नांडो 13 गेंदे 33 रन क्या बैटिंग क्या पार्टनरशिप क्या क्रिकेट देखने को मिला है आज किंतु क्या तो हार के सोना सुंदर फील्डिंग करके देखिबा किंतु यदि ओडिसा टेनिस क्रिकेट यदि हम बहुत अंदर यदि कौन से एको फील्डर कहि से होय जति नर्तम बहुत ना कमे चंदि नर्तम बहुत क्रिकेट भल खेलन्ति वर्तमान ए पर्यंत भी मध्य क्रिकेट खेलु चंदि तांकडु बहुत खिलाड़ी सिखिबा को मिलि थाए बहुत सुंदर फील्डिंग हाँ यहाँ पर जो फर्नांडो का जो यहाँ पर केज छोड़ा था उस केज की वजह से यहाँ पर इतने रन बटर चुके हैं मेरे ख्याल से ये केज की नतीजा है
और देखते हैं क्या कर क्या गजब किसर लगाया था, लेकिन हल्का सा यहाँ पर गेंद किसर लगी थी और एक रन मिला। फिर एक रन चाहते हैं, दोनों स्कोर 97 रन। बहुत सुंदर बैटिंग, पता रे 97 रन को कौन सी सारी थी क्या कटा मजिद एमती लगुला क्या कटा मात्र 50-60-70 रन कर, किंतु 11 ओवर चालू चीज दोनों स्कोर पहुंची सारी 97 रन को। ये जो फर्नांडो जो केज छाड़ी केज रो बहुत भरपूर फायदा उठाई गत मैच में भी ये राकेश को केज छाड़ी थे, राकेश बहुत विशाल विशाल छक्का प्रहार करते चार प्रहार, किंतु सुंदर फिल्डिंग गौतम के द्वारा। गौतम जी की एमती एक एक फिल्डर बेस्ट ऑलराउंडर बहुत सुंदर फिल्डिंग एवं बैटिंग करती एवं सुंदर खिलाड़ी दुपरे को सत्य को देखा मिली ऑफसाइड बहुत बाहर व्हाइट और सिग्नल व्हाइट सो हाथ रन 99 रन क्या कटा आउ मात्र गोटे रन रही शतक को बार बार दुईटी गोटे व्हाइट सिंग सटे जगह पड़ी ना मधर पुणी एक बड़ा झटका लगे बड़ी मछली जो समुद्र में जो रहते हैं ना शार्क, अगर क्रिकेट की जगह में अगर क्या कटा का अगर कोई बल्लेबाज है तो वो फर्नांडो है। वो फर्नांडो को देखते वो बॉलर कांपता है, कहाँ गेंद डाले कहाँ घुमाए, वो ऐसी है फर्नांडो। ष्ठ झटका लगे जी क्या कटा को फर्नांडो एवं नूतन बैट्समैन चंदन बर्तमान 10 ओवर खेल सरी जाए 10 ओवर खेल सत्य आते गोटे ओवर खेल बाकी रही देखा कैप्टेन क्या लास्ट ओवर नहीं आसती बर्तमान मयूर हनी हनी ना हनी जे कि प्रथम बल को ही गोटे फिंगर नहीं थे चंदन को स्ट्राइक देते जिते अनुमान करती जुमर भी सेट हो सारे 10 बोले 22 रन एवं ताको बेड रो ही ओवर में छक्का चौका देखा मिल पारे बॉल गेट शॉट किंतु फिल्डर बंधु बॉल टी फिल करने पूर्व एक रन स्ट्राइक रे पुणी विमल ए विमल बॉल बेड रो मते जहां सा लगुचे ई चारोटी बॉल फिंजे ही स्ट्राइक कर दिए बोले एवं छक्का देखा को मिली पारे आ चारोटी बॉल केते जा बाउंड्री आछ देखिबा विमल का बेड रो खराब बॉलिंग लेग साइड बहुत बाहर व्हाइट और सिग्नल व्हाइट सहायता रे पुणी एक रन बुद्धि 103 रन लेग साइड को क्लिप करछन्दी पुणी एक चौका पुणी एक बाउंड्री आछ विमल का बेड रो सुंदर चौका चौका सहायता रे दोलियो स्कोर 107 रन आउ तीनोटी बॉल बाकी रही थी दोनों स्कोर 107 आठ ओवर में जमी लगुला स्कोर बोर्ड पहुंच मात्र 60-70 कि 107 हेलिकॉप्टर सर बाउंड्री पाखापाखी बॉल दुई रन नाक जो भी ट्राए करेंगे मिस फिल्डिंग दुई रन तो पूरा हो जाए आने तीन रन नाक ट्राए करेंगे किंतु मना कर चंदन दुई रन सहित दलियों स्कोर 109 लास्ट टू बॉल बाकी रही लास्ट बॉल
مدرسون ساو اما كمتي نقطه بسندو سنيل
I'm
साठ बॉल बहुत सुंदर बैटिंग दिखता मेसफील्डिंग खनानु के द्वारा तो मेसफील्डिंग देखने को मिलती मेसफील्डिंग चार बॉल में उसको चौका पुनः एकरण संग्रह करने चंती एकरण सहातरी दोनों स्कोर सुहाला रन इतने मध्यमी दूसरी ओवर खेला संजय की दूसरी ओवर खेला सुसुद्धा प्लस पूर्व तलियों स्कोर सुहाला मूल्यवान दो ही विकेट हैं तो तीन रन रन देखी भी ताहले बराबर हो चुकी सुहाला रन सर्किल के मैक्सिमम 35 रन आसी बाकी था ये मैच कुछ दिवा को होने साथी है बोले छोरा ना बेरन गरीबा को परिवार साथी है बोल छोरा ना बेरन बोले पाटर सिद्ध दरकार प्लास फुरकु एवं क्या कोटा को मैच दिवा को होने ग्रैंड फाइनल को पहुंची दिवा को होने ऐसे तो बॉलिंग को दिवा को परिवार क्या कोटा जिन्हें लागू थी ला प्रथम ओवर अच्छा अवर बहुत लोग स्कोरिंग करते लेकिन तो कहाँ पर है आनंद एवं अवनी नाच बाबे टीम बॉलिंग मारी चंदन तक दूसरी ओवर देखिए उसके सामने रे लकी पॉइंट दिशा को तो कॉट कॉट का तो सुंदर शॉट एक और सुंदर कला का चौका चौका स्वातारे बोलिए स्कोर कुड़िये रन चंदन जो कि गोटे ओके नहीं चंदी एवं ताकरे दूसरी ओवर नहीं चंदी चंदी सामना रे लकी लकी को एवं सुनील को भलत पाकर सुकर वो बोलते हैं अपनी 2007 किंतु सुंदर फील्डिंग जमीती पहल जमीती फील्डिंग सोने चंदी समिति बॉलिंग मार्ग पर चंदी चंदन ये हो ची लास्ट लास्ट ओवर सर्किल है दूसरी ओवर सुंदर कर बॉल पूरी बैट बॉल पूरी सुंदर बॉलिंग प्रथम बॉल को चौका था बल्कि दूसरी बॉल डॉट सुंदर बॉलिंग रन अपना चंदन के द्वारा तुम चोर चार पहाड़ चौका ना चौका देखिएगा अंतर मुख्यम के द्वारा एक और चौका रस सिग्नल अजी अंतर भारत संभालो चंदी अंतर बहुत लगा जब हमने तंकु असस असस धन्यवाद कमेटी तरफ रूप बीटीसीसी क्रिकेट टूर्नामेंट के लाभ का 2024 रास टूर्नामेंट स्पॉन्सर बाय हिले रमेश कर स्पॉन्सर बाय समन्द बहेर अपन ओनर कर स्पॉन्सर बाय प्रकाश प्रधान डेली मैन ऑफ द मैच स्पॉन्सर बाय पाघा बाउलर फार्म के लाभ का तो क्या चाहते समझ गया थी लेकिन तो बहुत बहुत दूर रहती लेकिन मध्य इतरान सारे करने चले बहुत खराब बॉलिंग प्लेट से बहुत बाहरी अंतर महनों को धारा व्हाइट और सिग्नल व्हाइट संतरे दलियों को 26 रन पुनी कवर पॉइंट पुनी को वन ड्रॉप कला कोटा चौका ये है कला कोटा का मैदान और कला कोटा का बीएसएनएल चौका देखने को मिला सुनील की बल्ले से तीन ओवर खेल सर जैसे तीन ओवर बहुत सुंदर स्कोर है देखने को मिली 30 रन जो दो ही विकेट तो चंद बहुत बड़ा बड़ा विकेट जो कि सत्य जो कि एवं बिलासपुर को जीती दाको होले 54 बॉल 80 रन 54 बॉल 80 रन भले पार्टनर सिद्धर का मैच जीती बताई एवं क्या कोटा को जीती दाको होले विकेट एवं डॉट करे दाको परिवार बल बर्तमान बल्लेबाज मारे गगन गगन जो कि लखन दर्शी लखन बॉलर एवं स्ट्राइक रे लकी
سندر باتين هولي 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 كان ولكن هناك
اگر آدھا ویسے ویٹ دیکھنے کو کرے ہوئے ویٹ دیکھنے تو
11.67 रन बता रहा है यहां पर और आज YouTube पर जाइए और लिखिए सुरेश दास जो भी सुरेश दास चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है जाके आप सब्सक्राइब कीजिए और स्कोर बोर्ड के साथ आप मैच को एंजॉय कीजिए और जिन्होंने मैच देखने के लिए नहीं आए हैं तो उनको सीधा WhatsApp पर आप लिंक को शेयर कीजिए उनको भी मैच देखने के लिए मौका दीजिए और यहां पर बहुत अच्छा क्रिकेट देखने को मिला है सेमीफाइनल 2 सेमीफाइनल 1 में तो वन साइडेड नोआपली जो क्रिकेट को जीत लिया था उसके बाद अब सेमीफाइनल 2 का महा मुकाबला और कल देखने को मिलेगा ग्रैंड फाइनल मैच ग्रैंड फाइनल मैच में कौन-कौन आएंगे देखना पड़ेगा नोआपली तो पहुंच चुका है अभी क्या कहता और बिलासपुर के मैच में चल रहा है जो जीतेगा वो मिलेगा नोआपली के साथ बल्ले मारते यहां पर फर्नांडो बल्लेबाज में जितना प्रथम बॉल की जोरदार फहार ये उड़ी उड़ी और स्टंप में जाके जुड़ी क्या गजब की बैटिंग और 20 रुपया उनके खाता में चढ़ चुका है हम ये गोटी छक्का रे गोटी कोड़ी टंकार प्रस्तुत होगी जते भी छक्का लगाइबे सेतड़ी कुड़िए और छक्का लगाइए और 20 रुपया लेके जाइए पहला छक्का आ चुका है हल्मी बल्ले से और यह सरदार लखन बल था उनको हल्का सा यहां पर कट किया था लेकिन कोई रन नहीं कोई नुकसान नहीं अच्छा गेंदबाजी फर्नांडो फर्नांडो का तीसरा बॉल इसे रिकॉर्ड और शॉट उड़ाया है लेकिन फील्डर के दोस्तानों में गेंद फिर एक रन इस रन की चलते स्कोर पर पहुंच चुका है 47 रन पर अभी भी 30 मिनट और 33 बॉल में चाहिए 63 रन और लॉरी और हनी को किसी की जरूरत है हाँ लॉरो जानते हैं हनी सेट हो चुके हैं इसलिए उनको स्ट्राइक दे रहे हैं और जितना हनी स्ट्राइक पर रहेंगे उतना छक्के चौके को देखने को मिलेगा इस एक रन में चलते स्कोर पर पहुंच चुका है 48 रन पर अभी भी 32 गेंदों 62 रन चाहिए 32 बॉल और 62 रन 30 रन दूर ये फिर से जो जान प्रहार किया था लेकिन इतना कनेक्शन हुआ नहीं है फिर एक रन मिलेगा इस एक रन के चलते स्कोर पर पहुंच चुका है 49 पर और 31 गेंदे 61 रन पहले गेंद में छक्का आया था उसके बाद दौड़ और उसके बाद तीन सिंगल पॉइंट हिस्सा को फ्लिप किया था नोरो ने और चंदन वहां पर मौजूद एक रन मिलेगा उसके सात ओवर खत्म हो चुका है सात ओवर के क्रॉस समाप्ति के बाद स्कोर बोर्ड 50 रन 43 के साथ स्वागत कीजिए ताली तुलाने के मारे भाई दर्शन रंजित ताली तुलाने के बाद मेरे रन मेरा नया से छोटे बता रहे हैं कि बिना दर्शन के क्रिकेट में मजा ही नहीं ना तो क्रिकेट के एंजॉय करो ताली तुला मारो दर्शन मन को उत्साहित करो और क्रिकेट हो को एंजॉय करो सात ओवर का रस सुहाग बिलासपुर दौड़े स्कोर 50 रन मूल्यवान 40 विकेट हो रही यदि क्या करो यदि कौन भी एक टूर्नामेंट में मात्र 40 रन एक्स्ट्रा रन मात्र 4 रन दे चंती तो अन्य टीम बहुत हिस्सा रे एक्स्ट्रा रन देने के मुख्य आकता बहुत सुंदर बॉलिंग एक्स्ट्रा जमर दो नांदी वर्तमान नूतन बैट्समैन सिद्धू लिटिल स्टार बॉलिंग रूप करे सामने लोरू अभी भी मैच जीतने के लिए 30 गेंदों 60 रन तो ती छह ओवर 60 रन कुछ भी नहीं कहीं ना ये उनकी बैटिंग थी छह ओवर सही भी मध्य करी तारीख कहीं की ना सामने लोरू एवं हम ये दोनों चौकी रोमांचक और बहुत बड़ा बड़ा बैट्समैन इन दो बैट्समैन को पार्टनरशिप कर रहा है शॉट बॉल कैचर को संभावना किंतु वो खराब बैटिंग
करके यहां पर फंसाया है बैट्समैन को मेरी तरफ करते हुए यहां पर ये बहुत ही बड़ा झटका है अगर मेरे दो चार ओवर खेलते तो स्कोर बोर्ड में बहुत सारे रन लग सकता था लेकिन यहां पर खराब किए मेरे के द्वारा तो मैं जो कि केस को लेकर लिया और नियर स्पॉन्डर प्लेस है लक्ष्मण लक्ष्मण जो कि बहुत ही अच्छा जूनियर प्लेयर है और उनके भी बल्ले से भी छक्के चौके देखने को मिलता है क्या सभी को ट्राई देते हैं क्या यहाँ पर हम छक्के चौके लगाकर क्या मैच को विन कर सकते हैं क्या ग्रैंड स्लैम में प्रवेश कर सकता है बिलासपुर और क्या गता पूरी तरह से अच्छा क्रिकेट खेलता हुआ अगर बात की जाए तो 7 ओवर में क्या बने 38 रन बना था 7 ओवर में 38 रन और 5 विकेट अरे बिलासपुर की बात की जाए तो 7 ओवर में 50 रन और 7 विकेट लिए इन्होंने भी अगर हम बात करें तो कुछ ज्यादा लिए हैं और पूरा धक्का लगता हुआ दो गेंदे लिए उनके ये क्या गजब की बॉलिंग सीतू के द्वारा लिटू स्टार सीतू जैसे लक्ष्मण आए और चले गए और क्या यहाँ पर बिलासपुर खराब क्रिकेट खेलता हुआ धोनी को स्ट्राइक रहना चाहिए क्योंकि नॉन स्ट्राइक धोनी खड़ा हुए हैं सेट हो चुके हैं उनको अगर स्ट्राइक मिलता तो जरूर स्कोर बोर्ड को आगे ले जाता है लेकिन यहाँ पर मैं कहूँगा तो बिलासपुर के बैट्समैन है धोनी को स्ट्राइक दे रहे हैं यहाँ पर नाराज होते हुए धोनी और न्यू बैट्समैन लेन प्लीज दादा देन दादा नानी वो तो किरो वो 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 अभी किरो तुम्हें न्यू बैट्समैन देना तो चांस था लेकिन सिद्ध ने यहाँ पर हैट्रिक विकेट का लगाया है लेकिन खूबसूरत बॉलिंग दो गेंदे दो विकेट और 8 विकेट का पतन हो चुका है ये यहाँ पर खराब बॉलिंग है अब सब तो बहुत बाहर था और अंदर महदो को जा रहा है तो राइट सिग्नल दिख रहा है वाइट चाहता है ये स्कोर एक बैन बैन हनी को ट्राई भी देते मिले हो सकते स्कोर बोर्ड आगे को चाहिए था लेकिन चाहे मात्र हाथों में दूंगी विकेट ये पसंद है हनी जो कि 11 रन खेले की सेट ही की अच्छी थी बिलासपुर जो भी कहेगी क्रिकेट में जो भी कहेगी बहुत खराब क्रिकेट करेगी ना हनी स्ट्राइक रहे थे नहीं तो स्ट्राइक मिलेगी जो बैट्समैन आसमें छः चौका मारने के प्रयास कर चुकी यदि हनी को जब स्ट्राइक मिले तो हनी छक्का चौका प्रहार कर पारे ये सुंदर क्रिकेट क्या बता ये खराब बॉल सीधन कर रखते हैं बैक टू बैक दोनों राइट प्रथम दोनों की बॉल दोनों ओके चलने के लिए तब देखो डॉट बॉल तमरे दोनों की बॉल दोनों ओके पांचों की बॉल इतनी सारी लेनी सिद्धो जो कि एक जूनियर प्लेयर है लेकिन क्या गजब की बल्ले गेंदबाजी करता हुआ सिद्धो का लास्ट ओवर चाहिए नो बॉल या वाइट बॉल ये वाइट हो सकता है मेरे ख्याल से यहाँ पर जो गगन ने बताया वाइट है और क्या अंपायर क्या डिसीजन लेते हैं मुझे देखना है क्योंकि अंपायर का निर्णय अगर स्ट्राइक पर गेंद गिरा तो नो बॉल हो सकता है स्ट्राइक में लगा है तो क्या डिसीजन लेंगे अभी भी वाइट वाइट मैं कहूँ सीधा जो कि वाइट अगर जो दे रहे हैं और साइड में गिरा रहा है
دو سلامی چوری کے ساتھ دو ٹیم جو ایک ٹیم پہنچ چکا ہے گرانڈ فائنل میں نیو پالی آج جو جیتے گا ان کو سال ملے گا گرانڈ فائنل میں فرمان میچ جو 2023 میں جو میچ جیتا تھا وہ بی این پور تھا وہ بہت ہی اچھا ٹیم کر گیا تھا بی این پور اور اس سال کھیلا نہیں کہ بے مک کی وجہ سے انہوں نے پہلے ہی میچ میں ہار کر گھر واپس چلے گئے لیکن اس بار دیکھتے ہیں کون جیتے گا بازی اور کون جیتے گا یہ 2026 کا چیمپئن اور کون بنے گا اس ٹرافی کا حقدار یہاں پر میں بات کر جائے تو ٹورنامنٹ کی اگر بات کی جائے تو جو یہاں پر جو ہم جو بیٹھے ہوئے جو ٹرافی ہے تو ان کو جو رنرس اپ ٹرافی پردان کیے ہیں جو اسپانسر کیے ہیں جو سمندر میں ہے ان کو اشیش اشیش دھنیہ واد اور ان کو جو رنرس اپ ٹرافی ہے وہ پرکاش پردھان ان کو بھی اشیش دل دل سے شکریہ اور تو مین آف دا میچ ڈیلی مین آف دا میچ جو دے رہے ہیں وہ ہے باگھا بائلر خان تھینک یو سو مچ اسپانسر فرناندو کوٹے کا دوسرا اوور پہلے اوور میں ہی 10 رن دیے تھے فرناندو نے اور اس کے بعد بینوت فرناندو کا سامنا کریں گے بینوت کیا یہاں پر اسٹرائک مل سکتا ہے سنگل لیتے ہوئے یا 6 لگاتے لیکن یہاں پر وکٹ نے کیچ چھوڑا ہے راکیش جو کہ جانے والے کھلاڑی جانے جاتے ہیں لیکن ان سے اگر کیچ تھوڑا سا یہاں پر مس ہوا ہے لیکن ہم کہتے ہیں سنبھال کر کھیل اور مجھے ایک اسٹرائک دینا چاہیے ہنی کے ساتھ ہنی اسٹرائک ہونا یہاں پر ہنی اسٹرائک ہونا چاہیے کھلتا بال ٹھیک ہے ڈاٹ بال یہاں پر خراب کرکٹ میں تو بول رہا ویمٹ کو اسٹرائک دینا چاہیے ہنی کو کیونکہ اگر کوئی میچ اگر جتا سکتا ہے تو ہنی جتا سکتے ہیں بڑھیا پلے لیکن خراب کرکٹ اور تین گیندے تین بات مجھے لگ رہا ہے یہاں پر کہیں نہ کہیں بات کی جائے تو کرکٹ اگر ہنی کو جوڑے اسٹرائک لینا اسٹرائک آنا چاہیے پہلے کرکٹ میں کچھ کچھ ہوتا ہے یہاں پر فرناندو جو کہ بلے باز بھی جتنا کیا تھا گیند باز بھی اتنا دیکھنے کو مل رہا ہے کیا کمال کا بندہ یہ کھلاڑی چار سے ہار لیکن سکھ بیٹ بال ہمیں منع کرتے کیونکہ سنگل لینا چاہتے تھے لیکن یہاں پر لاسٹ بال 5 گیندے بیٹ بال 13 گیندے 45 رن یہ بہت ہی خراب کرکٹ میں تو کہوں گا بلاسپور کا یہ بہت ہی خراب کرکٹ ہے لیکن ہنی کو اسٹرائک نہیں ملا ہے اب تک 4 اوور تک کھڑا ہوا ہے ابھی تک ان کو اسٹرائک نہیں ملا میں تو کہوں گا اگر ہنی اسٹرائک پہ ہوتے تو کچھ نہ کچھ کہیں نہ کہیں یہ اسکور بورڈ پہ وہ گول کو اڑایا تھا لیکن باؤنڈری ہی نیچے رہیں گے پھر ایک جھٹکا لگتا ہوا یہاں پر میڈل وکٹ کیا کرکٹ فرناندو کے دوارا بارہ گھنٹے 45 رن اگر ہنی کو اگر پہلے گیم پہ اگر ٹرائی دے دیتے ہیں اور ہنی کو بیٹھے اگر دو تین چھکے آتا تو یہاں پر 12 گھنٹے میں اگر 20-30 ہوتا تو اچھا ہوتا لیکن یہاں پر 12 گھنٹے 45 رن ہر گھنٹے میں 6 رن 4 رن چاہیے یہاں پر نیو بیٹس مین یہ انتم نہیں ہے اگر کیا کٹا اگر ایک بھی وکٹ لے جاتا تو سیدھے گرانڈ فائنل میں پرویش کرے گا یہ لاسٹ وکٹ ہے انتم چوری اور پہلی بار پر چمن کٹے کا تیسرا اوور کیا یہاں پر ہنی 12 گھنٹے میں 45 رن بنا سکتے ہیں یہ کچھ بھی ہو
से तो हम ही मेरे ख्याल से मैंने जितने क्रिकेट देखा है हम ही के बल्ले से तो बहुत ऐसा क्रिकेट करता है हम ही के पास में काबिलियत है 12 गंदे 45 रन कुछ भी नहीं है उनके बल्ले से निकल सकता है और पहला गेंद और क्या यहाँ पर केस और मेसी ग्रैंड फाइनल में प्रवेश किया है क्या बता कौन देखने को मिलेगा कौन देखने को मिलेगा ग्रैंड फाइनल में सीस ग्राउंड पर सीस 11 बजे आप लोग आइए और ग्रैंड फाइनल का प्रमाण मेसी को देख दीजिए और उस टूर्नामेंट का जो मैन ऑफ द मैच है वो है फर्नांडो वन मैन ऑफ द आर्मी दो हजार तेईस में विनर सिंह को यहाँ पर रन खाने को ग्रैंड फाइनल